देखिए कैसा इंजन का साउंड है। एकदम इंजन का साउंड पूछे ना, कोई बर्तन बाहर फूट रहा है उस तरीका से इंजन का साउंड है। सिर्फ हम लोग का इसका भीतर अभी बंद कर दे रहे, सिर्फ हम लोग का इसका भीतर जो वन वे होता है। देखिए स्टार्ट हो गया। हम लोग का टिक टिक कर रहे जो ऑटो चौक होता है, इसमें ऑटो चौक का वो थोड़ा एक्सीलेटर लेने पर वो आवाज़ करता है। लेकिन अभी देखिए पहले का साउंड एकदम कैसा था, अभी का साउंड एकदम मस्त आ रहा है दोस्तों। पहले एकदम कैसा आ रहा था, बर्तन बाहर फूट रहा है वैसा आ रहा था, लेकिन अभी एकदम मस्त साउंड निकला। हेलो दोस्तों, आप लोगों का स्वागत करता हूँ मेरे वीडियो में। मेरे पास एंट्रोक आया है BX4 वाला। इसमें दोस्तों इंजन का साउंड एकदम कबार आ रहा है। ब्रेक ले बे, देखिए कैसा इंजन का साउंड है। एकदम इंजन का साउंड पूछे ना, कोई बर्तन बाहर फूट रहा है उस तरीका से इंजन का साउंड है। सिर्फ हम लोग का इसका भीतर अभी बंद कर दे रहे, सिर्फ हम लोग का इसका भीतर जो वन वे होता है, वन वे का नॉट खुल गया है। वन वे का नॉट टाइट कर देंगे, इसके बाद में हो जाएगा, ये साउंड सॉल्व हो जाएगा। चलिए दोस्तों, हम आपको खोल के मिलते हैं। सिर्फ ये साउंड हम लोग का कितने किलोमीटर में देखने को मिला है। हम लोग का साउंड ये 58,671 किलोमीटर में देखने को मिला है दोस्तों। चलिए दोस्तों, हम खोल के आपसे मिलते हैं। उसको कौन नॉट सा लूज़ होता है वो हम दिखाएंगे आपको। तो दोस्तों मैं खोल चुका हूँ, इसका नॉट भी थोड़ा लूज़ था, नॉट अब टाइट करेंगे। दोस्तों हम आपको ये नॉट टाइट करेंगे ही, लेकिन एक कचरा दिखा दे रहा हूँ। कचरा है, इतना ज़्यादा कचरा है इसमें, बहुत ज़्यादा कचरा है दोस्तों। हम लोग का केम चेन का एक लॉक निकल के पूरा गाइड के घोट के कचरा बना दिया है दोस्तों। इसमें भी देख सकते हैं इतना ज़्यादा कचरा है, लास्टिक कचरा था दोस्तों। ये टाइम पर ले आके ये सर्विसिंग करा रहा है, पहले कहाँ पर कराया था था नहीं है, लेकिन यहाँ पर देखिए ये इंजन के ऊपर पूरा कचरा बैठा है, पूरा एकदम लास्टिक कचरा दोस्तों। हम आपको वीडियो में तो आप प्रॉपर तरीके से नहीं देख सकते, लेकिन बहुत ज्यादा कचरा है दोस्तों। और दोस्तों हम ये केम चेन टूट के वो गाइड होता है येलो कलर का, आप देख रहे हो, गाइड से हुआ है। हम खोल के हम आपको बता रहे हैं, अभी खोल के पूरा प्रॉपर तरीका से निकाल के हम आपको बताएंगे दोस्तों। तो दोस्तों देखिए इसमें हम लोग का केम चेन कैसा हो गया है, देख सकते हैं पूरा ये टूट के। यहाँ पर देख सकते हैं ये भी, ये कैसा टूट गया है, चारों ओर से टूटा है यहाँ पर भी। तो टूट कर दोस्तों हम लोग का ये गाइड होता है ना, गाइड को पूरा एकदम घोट के पूरा ले तो निकाल दिया था मोबिल में। आप एक हट, ये गाइड भी देख सकते हैं दोस्तों कैसा घोटा है। कैसा घोटा है दोस्तों, ये गाइड भी एकदम पूरा पूरी तरह से घोट दिया है दोस्तों। दोस्तों हम लोग का ये मोबिल नॉट में होता है, ये हम लोग का ये देखिए तो कैसा, ये इसी का घोटा हुआ पूरा कचरा है। देखिए तो पूरा उस तरीक़े से बैठा है। उसके बाद में थोड़ा नॉट भी घोटा था केम चेन ने। चलिए दोस्तों, नया केम चेन इसमें इंस्टॉल करेंगे, नया गाइड इंस्टॉल करेंगे, उसके बाद में हम आपको। तो दोस्तों हमने बना के एकदम फिनिशिंग फिट एंड फाइनल पार दिया हूँ दोस्तों। आप देखिए एकदम पूरा धो के रेडी पार दिया हूँ, सर्विसिंग भी हो गया है, फुल सर्विसिंग करना था। अब चलिए मैं इंजन का साउंड आपको सुना रहा हूँ। देखिए स्टार्ट हो गया। हम लोग का टिक टिक कर रहे जो ऑटो चौक होता है, इसमें ऑटो चौक का वो थोड़ा एक्सीलेटर लेने पर वो आवाज़ करता है। लेकिन अभी देखिए
पहले का साउंड एकदम कैसा था, अभी का साउंड एकदम मस्त आ रहा है दोस्तों। पहले एकदम कैसा आ रहा था, बर्तन भरा फूट रहा है वैसा आ रहा था, लेकिन अभी एकदम मस्त साउंड निकला है दोस्तों। इतना काम कर दिए इसमें, एकदम मस्त साउंड आ गया दोस्तों। लो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा दोस्तों। इसी तरह कंटेंट देखने के लिए दोस्तों। एक वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगता है दोस्तों।